आज शाम को मेरी फ्रेंड घर पर आई, उसने मुझसे चाय बनाने के लिए बोला। चाय के साथ खाने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं था। मैंने मूंगफली के दाने का पकौड़े बनाए जो कि बहुत ही क्रिस्पी बना। चलिए वीडियो आप भी देख लीजिए। मूंगफली का दाना पानी डाल करके वॉश कर लेंगे। उसके बाद एक बाउल में बेसन लेंगे, लाल मिर्च, हल्दी, नमक, अमचूर पाउडर, चाट मसाला, हरा धनिया, पानी डाल करके इसे मिक्स कर लेंगे। इसका बैटर तैयार करना है, थिक बैटर तैयार करेंगे। इसके अंदर धुली हुई मूंगफली डाल देंगे, एक बार फिर से मिक्स करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई कर लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी बनता है, एक बार इसे आप जरूर ट्राई कीजिए। मेरी फ्रेंड को तो बहुत ही पसंद आए। आप इसे चाय के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। बाय बाय।